केवल इस रस्सी से आप अपने बैक पेन को और नी पेन को और एंकल पेन को ठीक कर सकते हो। उसमें करना क्या होता है, इसमें हमने पहले इसको बांधना होता है यहाँ पे, ठीक है ना। मैं आपको तरीका बता रहा हूँ कि ये बनती कैसे है, ठीक है ना। हमने इसको ऐसे बांध के ऐसे उंगलियों में ऐसे लगाना होता है, ठीक है ना, ऐसे, ठीक है ना। फिर हमने क्या कि पूरे पैर को इससे कवर करना। फिर हमने क्या कि इस पैर को ऐसे पैर पे ऐसे लपेटते लपेटते ऊपर तक आना। और देखो अगर पूरे पैर पे बन जाए तो हमने कुछ देर के लिए आपने ऐसे होल्ड करना। अगर शूटिंग पेन है उसमें बहुत बेटर काम करेगी। ऐसे करके हम हल्का हल्का क्या कि पैर भी चलेंगे। आप देखोगे क्या कि पैर भी बड़ा लाइट लाइट हल्का हल्का चल रहा। थोड़ी देर आपने होल्ड करना, 5 मिनट के लिए इसको बांधना, फिर आपने इसको क्या कि खोल देना।